व्हाट्सअप पीपल, गुड मॉर्निंग। आज हम अपने कजिन्स को लेके जा रहे हैं मरीना बीच। थोड़े दिन में वो अपने घर जा रहे हैं, तो आज हम लेके जाने वाले हैं मरीना बीच। अभी यहाँ पे तो बहुत कम क्राउड है, बट अगर आप पानी वाली साइड में देखो तो बहुत क्राउड है गाइस। व्हेन दिस वेव्स हिट, वाओ, द बेस्ट फीलिंग। सच में बहुत बहुत मज़ा आया, क्योंकि हमारी फैमिली, पूरे कज़िन्स वगैरह सब लोग थे, बहुत लोग थे, और हम रात तक वहीं पे थे। और उसके बाद रात में थोड़ा सा खाना वाना खा के एंजॉय करके फिर हम आ गए घर, बैक टू आवर होम स्वीट होम। ये थी आज की व्लॉग। प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर सब्सक्राइब।